जय हिंद बच्चों। तो आज हम समझेंगे हिकअप्स क्या होती है, यानी हिचकी क्या होते हैं, हमें हिचकियाँ क्यों होती है, हिकअप्स क्यों होते हैं। दूसरा हम पढ़ने वाले हैं कि जितने भी हर्बीवोर एनिमल्स हैं, काऊ, बफेलोस, शेप, गॉट, ये सारे के सारे एनिमल ग्रास ही क्यों खाते हैं। अगर अगर बच्चों ये ग्रास खाते हैं तो इनको ये डाइजेस्ट कैसे होते हैं। इन एनिमल में ऐसा क्या है जिनके वजह से ये सारे ग्रास इनमें प्रॉपरली डाइजेस्ट हो जाते हैं। तो चलिए अपनी पढ़ाई स्टार्ट करते हैं। तो मैं हूं आपका प्यारा दीपेश कुमार और आप सभी बच्चों का दैविक दिशा में स्वागत है। बच्चों, आज हम स्टार्ट करेंगे अपना हिकअप्स। HICCUPS, हिकअप्स। हिकअप्स क्या पढ़ते हैं इसको, प्रोनाउंसिएशन हिकअप्स। हिकअप्स मीन्स होता है बच्चों, हिकअप्स मीन्स हिचकी। HICHKI, हिचकी। क्लियर है। तो हिकअप्स को हिंदी में क्या बोलते हैं हम लोग, हिचकी। लिखेंगे इसमें ए choking sensation produced by entering food into the wind pipe is called hiccups. हिकअप्स, ध्यान दीजिए, हमने बोला बच्चों ए चॉकिंग सेंसेशन, CHOKING। चॉकिंग सेंसेशन का मतलब क्या होता है, जैसे बच्चों मानो कि हमारी जो गले हैं इसमें, इस गले में मानो कुछ अटक गया हो, है ना, कुछ फंस रहा हो, है ना। चॉकिंग सेंसेशन, सेंसेशन का मतलब भावना, फील होना। हम जैसे कुछ खा रहे हैं तो खाते खाते हमें ऐसा लगेगा कि गले में कुछ अटक गया हो, फंस गया हो, ठीक है, उसी को बोलते हैं चॉकिंग सेंसेशन। प्रोड्यूस्ड बाय एंटरिंग फूड इनटू द विंड पाइप क्या होता है बच्चों, इज कॉल्ड हिकअप्स। अब सबसे पहले समझिए हिकअप्स यानी हिचकी कब होती है। मेनली प्रॉपरली हम देखते हैं जब खा रहे होते हैं तो ऐसा होता है ना। तो कुछ भी हम खाते हैं तो खाते वक्त क्या होता है बच्चों, तो फूड जो होता है वो कहाँ पर एंटर करता है, कहाँ चले जाता है, विंड पाइप में चले जाता है। और जैसे ही बच्चों कोई फूड, खाना जो हमने खाया वो चले गया यदि विंड पाइप में, अब ये WINDPIP विंड पाइप क्या है समझेंगे। तो विंड पाइप में जब फूड चले गया तो एक चॉकिंग सेंसेशन, हमें लगा कि हमारे गले में कुछ फंस गया हो, तो उस सेंसेशन को हम बोलते हैं हिकअप्स। क्लियर है, यानी हिंदी में बोलते हैं इसको हिचकी। यहाँ लिखिएगा बच्चों एरो देके कि हिकअप्स प्रोड्यूस ए कैरेक्टरिस्टिक्स गल्पिंग GULPING गल्पिंग साउंड repeatedly REPETEDLY repeatedly, ठीक है। हमने बोला जो हिकअप्स यानी हिचकी है वो प्रोड्यूस करते हैं एक कैरेक्टरिस्टिक्स गल्पिंग साउंड रिपीटेडली, ठीक है। मतलब जब हिकअप्स होती है
उसमें क्या होता है, बार बार एक गल्पिंग साउंड निकलता है ना, एक आवाज निकलती है ना, ऐसा माने कुछ घुटने टाइप का, है ना, गट गट टाइप का आवाज निकलती है ना। तो वो जो आवाज निकलता है जब अब हिचकी आती है, उसको बोलते हैं हम लोग गल्पिंग साउंड। क्लियर है? वो रिपीटेडली बार बार निकल रहा होता है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जो फूड है वो कहाँ चले गए हैं, विंड पाइप में। क्लियर है? चलिए, यहाँ तक क्लियर है? अब हम समझेंगे कि विंड पाइप क्या होता है। देखिए, सबसे पहले हम ये समझेंगे, हमारा क्वेश्चन ये है कि आखिर हमें हिकअप्स होती क्यों है ना। वाई डू वी गेट हिकअप्स? वाई डू वी गेट हिकअप्स, यानी हमें हिचकियां क्यों होती है। सबसे पहला बच्चों लिखिएगा इसमें पॉइंट में कि विंड पाइप, देखिए WIND, ये N है। विंड का मतलब क्या होता है, बहती हुई हवा, है ना। ब्लोइंग ब्लोइंग एयर इज कॉल्ड विंड। PIP, पाइप का मतलब होता है एक ट्यूब, ठीक है। तो विंड पाइप का मतलब है वैसा पाइप, वैसा ट्यूब जो हम जो सांसें ले रहे हैं, यानी एयर को अंदर ले रहे हैं, उसको खींचना। कहाँ खींचेगा? तो हमारी लंग्स, हमारे फेफड़े तक, ठीक है। तो विंड पाइप और ट्रेकिया कैरीज एयर फ्रॉम nostrils, NOSTRILS। नॉस्ट्रिल्स क्या होती है? ये जो हमारी नाक है ना, इसके सामने आप जो देख रहे हैं दो होल, छेद, इसी को बोलते हैं नॉस्ट्रिल, मतलब नथुना, ठीक है। तो नॉस्ट्रिल्स टू लंग्स, विंड पाइप, ध्यान से देखिए। देखिए, देखिए ये बच्चों क्या है, ये हमारा लंग्स है ना, ये हमारा लंग्स है, ठीक है। ये हमारा फेफड़ा है, यानी लंग्स है। एक पेयर ऑफ लंग्स होती है हमारे पास, नंबर में 2। और ये जो ऊपर देख रहे हैं इसी को बोलते हैं विंड पाइप। क्या बोलते हैं? विंड पाइप। विंड पाइप, और इसका एक ना और नाम क्या है, ट्रेकिया, ठीक है। इसके आगे इसके दो भाग निकलते हैं, ठीक है, इसको ब्रोंकाई आगे पढ़ेंगे। तो विंड पाइप जो है, विंड पाइप, वो यहाँ से एयर जो है ना, जैसे कि हम सांस ले रहे हैं बच्चों, तो उसको खींच कौन रहा है, ट्रेकिया, मतलब विंड पाइप। तो एयर जो नॉस्ट्रिल से गया है ना, उसको क्या कर रहे हैं बच्चों, विंड पाइप कैरी कर रहे हैं। कैरी मतलब ढोकर ले जाना। तो एयर फ्रॉम नॉस्ट्रिल्स टू लंग्स, मतलब कि एयर को कैरी करते हैं, ढोकर ले जाते हैं, फ्रॉम नॉस्ट्रिल से कहाँ तक, इसी लंग्स में एयर को पहुंचा देते हैं। कौन? विंड पाइप। क्लियर है अब कि विंड पाइप क्या होती है, ट्रेकिया। चलिए, एरो देखिए लिखिएगा दूसरा, फूड पाइप। देखिए, विंड मतलब एयर, ब्लोइंग एयर मतलब बहती हुई हवा। अब फूड का मतलब क्या होता है, खाना। पाइप का दोनों मतलब सेम है, ट्यूब, ठीक है। फूड पाइप, और इसका दूसरा नाम क्या है, ईसोफेगस, ठीक है। ये कैरी करते हैं, कैरीज फूड। फूड पाइप है तो कैरी क्या करेंगे,
फूड को कहाँ से कहाँ, तो फ्रॉम माउथ टू स्टमक। ठीक है, अब हम पढ़ चुके हैं कि हमारी फूड जो हमने खाना खाया माउथ से स्टमक तक पहुंचाता कौन है, फूड पाइप, इसोफेगस। फूड जो खाया वो कहाँ गया जाएगा बच्चों, फूड पाइप के होते हुए स्टमक में। तो फूड पाइप या इसोफेगस कैरी करते हैं फूड फ्रॉम माउथ टू स्टमक, यानी मुंह से लेकर के स्टमक तक ले जाना, पेट तक ले जाने का काम कर रहे हैं फूड को। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा कि विंड पाइप। अब देखिए इस फूड पाइप और विंड पाइप का क्या रिलेशन है। ठीक है, अब ये आप सोच रहे होंगे दोनों में क्या, क्यों बात कर रहे हैं इन दोनों का। लिखिएगा इसमें कि विंड पाइप रन्स adjacent to the food pipe in the body. विंड पाइप रन्स करते हैं एडजेसेंट टू द फूड पाइप इन द बॉडी। ADJACENT, एडजेसेंट का मतलब होता है एकदम पास पास, एकदम एक साथ। ठीक है, रन मतलब काम करना। तो विंड पाइप जो है वो फूड पाइप के एकदम पास में होते हैं और उन दोनों अपना काम करते हैं। ठीक है, कि कहाँ पर, तो हमारी बॉडी के अंदर, इन द बॉडी। ठीक है, तो विंड पाइप और फूड पाइप दोनों जो होते हैं वो एकदम एडजेसेंट होते हैं, एकदम पास पास होते हैं। इसको मिटा दो, वाई डू वी गेट हिकअप्स, इसकी क्यों होती है, उसी की बात कर रहे हैं। चलिए एक पॉइंट यहां लिख देता हूं मैं कि इनसाइड थ्रॉट, THROAT, थ्रॉट, कोमा, एयर एंड फूड शेयर ए कॉमन पैसेज। ठीक है, थ्रॉट, थ्रॉट का मतलब होता है गला। ठीक है, ये जो हमारे गले हैं, तो गले के अंदर में, इनसाइड मतलब गले के अंदर में, एयर एंड फूड शेयर ए कॉमन पैसेज। क्या कर रहे हैं, जो फूड और जो खाना हम खा रहे हैं और जो एयर, सांस जो हम ले रहे हैं, सांस, ये दोनों क्या हो रहे हैं, ये दोनों एक कॉमन, एक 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 ही रास्ते के थ्रू जा रहे हैं। ठीक है, कॉमन पैसेज मतलब एक ही पाथवे के थ्रू निकलते हैं, जाते हैं। ये नोट कर लिया होगा। देखिए कभी कभी क्या है,
ध्यान दीजिए, ये हमारा ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम है ना, ठीक है। अब ये जो ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम है बच्चों, तो यहाँ से ये क्या है, ये आ रही है फूड पाइप, है ना। फूड पाइप से क्या आएगा, फूड आएगा, जो हम खाना खाते हैं नॉर्मली, ठीक है। तो नॉर्मली जो है हम लोग फूड खाते हैं, खाना वो कहाँ से आएगा, इसी फूड पाइप से, कहाँ, स्टमक में आएगा, ठीक है। चलिए, अब क्या होता है, ये जो फूड आता है तो यहाँ पे अब हमारा जो ये पोर्शन है, इसको हम बोलते हैं रिस्पायरेटरी सिस्टम, ये लंग्स, ये कहाँ होते हैं, तो इस साइड में, यहाँ से एक निकलता है ये कॉमन पैसेज यहाँ से, ठीक है। इसी में होता है बच्चों हमारा इस तरीके से लंग्स, ठीक है, यहाँ पर। तो ये वाला जो पोर्शन आप देखते होंगे किसी फिगर में, है ना, यहाँ पे ये ट्यूब बनता है, इसी को बोलते हैं क्या, विंड पाइप, ठीक है। तो विंड पाइप के थ्रू क्या आएगा, एयर आएगा, है ना। ये रहा इसका कॉमन पैसेज, क्या रहा, कॉमन पैसेज। ये कॉमन रास्ता है, ये एक ही रास्ता है जिसके जरिए एयर भी यहाँ से आ रहा है बच्चों, नोज के जरिए, ठीक है। कहाँ से आ रहा है, नोज के जरिए, और यहाँ से जो हम मुंह से खा रहे हैं, माउथ से, तो ये कॉमन आ रहे हैं। तो अब क्या होगा, यहाँ पे इसमें ये विंड पाइप के यहाँ पे बच्चों क्या होता है, ये खुला हुआ है ना अभी, और यहाँ पे एक कवरिंग होता है जिसको हम बोलते हैं एपीग्लॉटिस, क्या बोलते हैं, एपीग्लॉटिस, ठीक है। देखिए, EPIGLOTTIS, एपीग्लॉटिस कहाँ होगा, ये जो खाली ऊपर में जगह है ना विंड पाइप का, इसको कवर करके रखता है, मतलब कवरिंग का काम करता है। अब देखिए, जैसे ही हमने फूड खाया तो ये इसको कवर कर लिया, तो फूड सीधा कहाँ आ जाएगा, विंड पाइप, फूड पाइप के जरिए कहाँ आएगा, स्टमक में चले आएगा। क्लियर है। अब यहीं पर क्या होता है कि बाय चांस खाने के दौरान यदि हम बहुत जल्दबाजी में क्या करते हैं, बहुत ज़ोर ज़ोर से बातें करते हैं, है ना, खा रहे भी है ना, फूड को चबा भी रहे हैं, और बहुत तेज़ी से बोल भी रहे हैं, है ना, बातें भी कर रहे हैं, है ना, हम फ़ोन पर बात करते हैं, अब कुछ भी करते हैं, मतलब बहुत तेज़ी से बोलते हैं। इसमें क्या होता है कि जो फूड हमने खाया वो क्या होता है, गलती से क्या होगा बच्चों, धीरे धीरे इस फूड पाइप के नीचे आने के बजाय ये जो है, ये कवरिंग जो होती है विंड पाइप की, वो कवर थोड़ा सा छूट जाता है, मतलब पूरी तरह से ढकता नहीं है, ठीक है। तो ये कवरिंग पूरा नहीं हुआ, ये थोड़ा सा रह गया, इसके वजह से फूड यहाँ नहीं जा करके कहाँ चले जाएगा, इस पाइप में चले जाएगा। कौन सा पाइप है, विंड पाइप का, ठीक है। तो विंड पाइप में जैसे ही फूड इंटर किया तो हमें क्या स्टार्ट होगा, चॉकिंग सेंसेशन, लगेगा कि हमारे गले में कुछ अटक गया है, एंड अटकेगा क्या, वो फूड है जो विंड पाइप में इंटर कर गया, चले गया थोड़ा सा, ठीक है, क्योंकि थोड़ी सी ओपनिंग रह गई, उसके वजह से क्या होगा, हमें हिचकी आएगी। कारण क्लियर हो रहा है यहाँ पे। चलिए, इस डायग्राम थोड़ा जूम करते हैं बच्चों, ध्यान से देखिएगा। देखिए, अब यहीं पे यही वाला पोर्शन था ना, ये इस तरीके से, ये यही है ना हमारा, क्या है, विंड पाइप, ठीक है, विंड पाइप। अब देखिए, ये अभी खुला है, यहाँ पे क्या होता है हमारा, एक ओपनिंग, एक कवरिंग होता है, एक कार्टिलेज होता है जिसको हम बोलते हैं एपीग्लॉटिस, एपीग्लॉटिस, ठीक है। तो ये इसको कवर करके रखते हैं, क्यों कवर करते हैं, ताकि जो हम खाते हैं, जो भी फूड हमने खाया, वो धीरे धीरे कहाँ चले आए, डायरेक्ट इसी फूड पाइप में चले आए, ठीक है, फूड पाइप में, फूड पाइप में चले आए, और यहाँ से हम एयर लेते हैं, एयर कहाँ आएगा, डायरेक्ट इसी ट्रेकिया में, यानी विंड पाइप में, और फूड कहाँ आ जाएगा, यहाँ। तब फूड जब खा रहे होते हैं ना, तो नॉर्मली कोई नॉर्मल, जब आप खाना एकदम शांति से खाते हैं, कुछ एकदम बातचीत नहीं करते हैं, एकदम आराम से, तो फूड जब इधर आ रहा होता है तो यहाँ पे जो एपीग्लॉटिस है ये इसको कवर कर देगा, ठीक है। तो सारा फूड कहाँ आ जाएगा, फूड पाइप के जरिए हमारी स्टमक में। बात क्लियर हो रही है। अब वही बच्चों, यदि हम बात करते हैं, बहुत ज़्यादा बोल रहे हैं, है ना, चिल्ला रहे हैं, हंस रहे हैं एकदम जोर जोर से, तो ये कवर नहीं हुआ, ये
पूरी तरह से कवर नहीं हुआ, ये थोड़ा सा कवर रह गया और बीच में थोड़ा सा बच गया खाली जगह। तो फूड कहाँ आएगा? धीरे कुछ फूड जो है, कुछ फूड थोड़े से खाना, थोड़े से पार्टिकल कहाँ आएंगे? फूड पार्टिकल के इसमें आ जाएंगे, इसी विंड पाइप में। और जैसे ही आएंगे तो हमें जोड़ के एक गल्पिंग साउंड, हिचकी उठेगी। ठीक है, चल। तो हमें हिचकी कैसे होती है और क्यों होती है, बात क्लियर हो रही है? क्यों होती है? क्योंकि फूड के कुछ पार्टिकल कहाँ आ गए? विंड पाइप में। क्यों आ गए? क्योंकि एपिग्लॉटिस जो है पूरी तरह से कवर नहीं किए, ये जो विंड पाइप है ये थोड़ी सी ओपन, खुले रह गए। क्लियर है? चलिए, अब इसी सारी चीजों को हम लिख लेते हैं। देखिएगा, स्टार देखिए, नॉर्मली when we swallow food, swallow की स्पेलिंग जो, कोमा, देखिए नॉर्मली मतलब साथ आम तौर पर जब भी हम खाते हैं एकदम आराम से, तो व्हेन वी स्वेलो, स्वेलो का मतलब क्या होता है बच्चों? फूड को निगलना। सॉरी बच्चों, स्वेलो का मतलब क्या होता है? निगलना। किसको? फूड को। कोमा, ए फ्लैट पीस ऑफ कार्टिलेज called epiglottis drops over the mouth of windpipe to form which form bridge over which food passes and goes into food pipe without falling into wind pipe। क्या बोला? कि ए फ्लैट पीस ऑफ कार्टिलेज, एक पीस, एक टुकड़ा होता है बच्चों कार्टिलेज का, है ना, कॉल्ड, जिसे क्या कहा जाता है? एपीग्लॉटिस। ठीक है, एक कार्टिलेज है जो ड्रॉप्स हो जाता है ओवर द माउथ ऑफ विंड पाइप विच फॉर्म ब्रिज, है ना, ओवर विच फूड passes and goes into food pipe without falling into windpipe। ठीक है, तो जैसा कि हमने बनाया बच्चों इस तरीके से डायग्राम, ठीक है। अब देखिए यहीं पे क्या होता है, यहीं पे होती है हमारी एपिग्लॉटिस। ठीक है, इसको अभी एकदम कवर करके रखिए, यही है एपिग्लॉटिस। तो फूड जब हम निगलते हैं
तो ये एपिग्लोटिस जो एक कार्टिलेज है, फ्लैट ऑफ पीस कार्टिलेज, ये इस विंड पाइप की जो ये अभी खाली है माउथ है, इसको क्या करती है, ड्रॉप्स एकदम इसके ऊपर ढक जाता है, ठीक है, और एक ब्रिज बन जाता है। देख सकते हैं यहाँ पे एक ब्रिज बन गया है ना। और जैसे ही हम कुछ खाएंगे तो फूड सीधे इस ब्रिज के होते हुए कहाँ चले जाएगा बच्चों, ध्यान से देखिए, फूड इस फूड पाइप में आ जाएगा, ठीक है ना। एक ब्रिज बन गया, तो ब्रिज जैसे हटाएंगे तो चीज़ें नीचे गिर जाएगी। ब्रिज है तो आराम से ब्रिज का काम कौन करेगा, एपिग्लोटिस करेगा ब्रिज का काम। तो ब्रिज है ना, ब्रिज एक ब्रिज के समान। तो फूड यहाँ आ गए, ठीक है, बिना इस विंड पाइप में गिरे हुए। देखिए अभी पूरी तरह से कवर है, ठीक है। ये कब होता है, जब एकदम रिलैक्स से खाते हैं, बिना कुछ बोले हुए, बिना चिल्लाए हुए, बिना हंसे हुए। चल, लेकिन स्टार देखिए, लिखिएगा, when we eat too fast in hurry, comma, or talk too much or laugh while eating, comma, then a little windpipe remains open, due to which food may enter the windpipe and we get hiccups। अब देखिए ये सिचुएशन हिकअप्स का नहीं है, ये तो नॉर्मली है ना, जो हम लोग खाते हैं तो आराम से स्टमक में जाता है। लेकिन अब यहीं पे देखिए इस फिगर में, इसी को हम थोड़ा चेंज करते हैं। अभी ये एकदम क्लोज है। अब यही बच्चों क्या होगा, जब हम खाते वक्त बहुत ज़ोर से क्या करेंगे, खाते वक्त टू फास्ट, है ना, जब हम बहुत, है ना, वी ईट टू फास्ट, जब हम बहुत तेज़ी से खाते हैं, है ना, कहीं हमें जाना है ना, सपोज हमें स्कूल जानी है या हमें खेलने के लिए जाना है या कोई भी काम, तो हम बहुत हड़बड़ा के और तेज़ी से खाने लगते हैं। बहुत तेज़ी से और जल्दी जल्दी खाने के दौरान, जल्दबाजी करने के दौरान, या टॉक टू मच, खाने के दौरान बहुत बात करते हैं या हंसते हैं, है ना, वाइल ईटिंग, वाइल यानी कि खाने के दौरान, देन ए लिटिल विंड पाइप रिमेन्स ओपन। देखिए ये विंड पाइप जो है पूरी तरह से नहीं ढकी, ये कुछ थोड़ा सा खुला रह गया, ठीक है, इस तरीके से ये ओपन रह गया, ड्यू टू विच फूड में इंटर द विंड पाइप। इस वजह से क्या होगा कि कुछ फूड के जो पार्टिकल्स हैं वो कहाँ आ जाएंगे, इस फूड विंड पाइप में आ जाएंगे। जाना कहाँ था इसे, फूड पाइप में, तो कुछ पार्टिकल कहाँ आ गए, विंड पाइप में। इसमें क्या आना है, एयर को आना है, लेकिन आया क्या, फूड आ गया, इसीलिए वी गेट हिकअप्स। इसलिए हमें क्या होती है, एक हिचकी होती है, एक चॉकिंग सेंसेशन होता है। क्लियर हो रही है बात। चल, ये खुला रह जाता है। इसीलिए बच्चों हमें कभी भी खाते वक्त क्या नहीं करनी चाहिए, बहुत बात नहीं करनी है और बहुत तेज जल्दबाजी में नहीं खानी है। खाने को अच्छे से चबा कर खानी है, चबा चबा कर। क्लियर है। नेक्स्ट यहाँ दीजिएगा एरो। अब देखिए, अब सपोज हमें जब भी हिचकी होती है तो हम करते क्या हैं, अगर इससे बचना है तो, है ना, हम खांसते हैं,
कफिंग करते हैं करके, है ना। तो ये जो कफिंग करते हैं इससे क्या होता है, तो फूड वापस कहाँ चले जाता है, फूड पाइप में। क्लियर है। देखिएगा, ब्लॉकेज इन विंड पाइप caused by food particle is cleared by COUGHING। ठीक है। हम क्या करते हैं बच्चों, खांसते हैं, है ना। खांसने से फिर वो ठीक हो जाता है, या कभी कभी क्या होता है हम थोड़ा सा पानी पी लेते हैं। क्लियर है। तो जो ब्लॉकेज है वो कहाँ पर है, विंड पाइप में हो गया, देखिए, है ना, ब्लॉकेज यहीं पे हो गया है। चलिए, अब हम पढ़ेंगे सम एनिमल्स ईट ग्रास एज ए फूड। कुछ एनिमल घास खाते हैं एज ए फूड के रूप में। ठीक है। कौन से एनिमल, स्टार देखिए, लिखिए, सम एनिमल्स, हर्बीवोर एनिमल्स, हर्बीवोरस एनिमल्स लाइक, लिखिएगा बच्चों यहाँ पे, काउस, बफेलोस। ये जो गाय हैं, काउ और बफेलो, इनको हम बोलते हैं कैटल। क्या बोलते हैं बच्चों, कैटल, CATTLE। कैटल का मतलब मवेशी। इनसे हम दूध लेते हैं ना, चलिए, इनसे हमें दूध मिलता है। फिर है बच्चों GOAT, गॉट। फिर है बच्चों सिप ना, जैसे कि डियर। फिर है एंटीलोप, ANTELOP, एंटीलोप मतलब बारहसिंगा। तो ये जितने भी एनिमल है इसको बोलते हैं हर्बीवोरस एनिमल। ठीक है। वैसे एनिमल जो केवल ग्रास खाते हैं, है ना, ईट मेनली ग्रास और ग्रास एज फूड। ठीक है। तो ये जो एनिमल के नाम आप देख रहे हैं ये क्या है, हर्बीवोरस एनिमल है। तो ये केवल और केवल क्या खाते हैं, ईट मेनली ग्रास। क्या खाते हैं, ग्रास, घास खाते हैं। घास के अलावा और क्या खाते हैं, प्लांट लीफ, पेड़ के पत्ते भी खा सकते हैं। ठीक है। तो अभी हम बात करेंगे ग्रास खाते हैं। स्टार देखिए, लिखिएगा, ग्रास इज रिच इन कार्बोहाइड्रेट कॉल्ड सेल्यूलोज, ब्रैकेट में लिखिएगा, सोर्स ऑफ एनर्जी। ठीक है। यहाँ पे दीजिएगा फुल स्टॉप। तो जो ग्रास यानी घास होती है ना, मैदान में कहीं भी घास, ग्रास इज रिच इन कार्बोहाइड्रेट। ठीक है। घास यानी ग्रास में बच्चों बहुत ज़्यादा क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है, एक न्यूट्रिएंट है। कार्बोहाइड्रेट क्या देता है हमें, एनर्जी। कौन सा कार्बोहाइड्रेट इसमें बहुत होता है, सेल्यूलोज। कार्बोहाइड्रेट का नाम याद रखना है, सेल्यूलोज। ठीक है। जो कि सोर्स ऑफ एनर्जी है। इनको इससे क्या मिलेगा, एनर्जी, खूब सारा एनर्जी। अब हमारी बॉडी को क्या पसंद होगा, वैसी चीज़ें, वैसा खाना जिनसे हमें बहुत ज़्यादा एनर्जी मिले।
इसलिए ये ग्रास खाते हैं, क्योंकि इनमें बहुत ज़्यादा एनर्जी क्या होता है, सेलुलोज नाम का कार्बोहाइड्रेट जो एनर्जी देता है। यहाँ तक क्लियर है? चलिए, आप ले जाते हैं, है ना, गाय को या अपनी भैंस को या फिर अपनी बकरी को कहाँ, मैदान में चराने के लिए, ग्रेजिंग करने, तो वो घास खाते हैं क्योंकि इनमें सेलुलोज होता है। उससे क्या मिलेगा, एनर्जी। अब लिखिएगा बच्चों, स्टार देखिए कि सेल्यूलोज क्या है, कार्बोहाइड्रेट। इन ग्रास कैन बी digested by bacteria present only in the stomach of animals called ruminants. Ruminants like cattle। अब कैटल का मतलब काव, बफेलो, GOAT गॉट, बकरियां, सिप, भेड़, या डियर, हिरन, जंगल में हिरन होते हैं, etc। तो सेलुलोज कार्बोहाइड्रेट इन ग्रास, ग्रास में होती है, घास में, कैन बी डाइजेस्टेड, ये डाइजेस्ट हो जाता है, बाय बैक्टीरिया, बैक्टीरिया के द्वारा डाइजेस्ट होता है। अब हम कुछ भी खाते हैं तो क्या होता है, वो डाइजेस्ट। तो इनमें जो डाइजेशन ग्रास का हो रहा है वो कौन कर रहा है, बैक्टीरिया। बैक्टीरिया कहाँ प्रेजेंट है, तो प्रेजेंट है ओनली इन द स्टमक ऑफ एनिमल्स। कहाँ होते हैं ये बैक्टीरिया, केवल रूमिनेंट्स नाम के एनिमल में। किसके स्टमक में होंगे, एनिमल में, जिसको हम कहते हैं RUMINANTS, रूमिनेंट्स। अब रूमिनेंट एनिमल कौन है, जैसे कैटल, गॉट, सिप, डियर। क्लियर है? तो आप देखते होंगे बच्चों कि जितनी भी आसपास में आपकी गाय, बफेलो, गॉट, सिप जितनी भी है, उन सब की स्टमक में क्या होगा, बैक्टीरिया। और वही बैक्टीरिया वो जो ग्रास खाते हैं उनको डाइजेस्ट करता है अच्छे से। ठीक है, अब ध्यान से देखिएगा, किसी भी काव को, गाय को जब आप देते हो चारा या घास खिलाते हो, तो वो उसको बार बार क्या करते हैं, उसकी माउथ, मुंह जो है बच्चों चलते रहते हैं। ऐसा क्यों होता है, उसकी माउथ क्यों चल रही होती है बार बार, वो उस ग्रास को बार बार क्या करते हैं, अपने माउथ में लगे फिर से उसको चबाते हैं अच्छे से। क्योंकि बच्चों ग्रास जो है ना, वो जल्दी डाइजेस्ट नहीं होता। हम सभी ग्रास खा सकते हैं क्या, नहीं खा सकते, क्योंकि इसमें सेलुलोज कार्बोहाइड्रेट है। इसको डाइजेस्ट आसानी से हमारा स्टमक नहीं कर सकता है, ये केवल इन एनिमल में होता है। ठीक, सो दे टेक मोर टाइम टू डाइजेस्ट सेलुलोज कार्बोहाइड्रेट इन ग्रास। चलिए, ठीक है, तो आज हमने देखा कि हिकअप्स यानी हिचकी क्या होती है, क्यों होते हैं, वाई डू वी गेट हिकअप्स। ठीक है, और फिर हमने समझा कि कुछ हर्बीवोर एनिमल होते हैं जो ग्रास खाते हैं, जिनमें सेलुलोज नाम का कार्बोहाइड्रेट है। ठीक है, ये बैक्टीरिया के द्वारा डाइजेस्ट होता है। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे कि आखिर ग्रास की डाइजेशन कैसे होती है इन एनिमल में। ठीक है बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद।